ये मिनी वॉशिंग मशीन अभी ऑर्डर कर लो अगर आपको हाथ से कपड़े धोने का टाइम नहीं मिलता तो। एंड क्योंकि ये स्पेशली हॉस्टल और पीजी में रहने वालों के लिए बनाई गई है तो ये बजट फ्रेंडली आइटम बहुत काम की चीज है। स्पॉन्सर ना समझना, बस इसमें अपने अंडरगारमेंट, सॉक्स, हैंकीज वगैरह डालना है, देन पानी और वॉशिंग पाउडर ऐड कर दो एंड ऑन करते ही ये अपना काम स्टार्ट कर देगी। 1 मिनट से 10 मिनट तक का टाइमर लग जाता है और वॉश होने के बाद साइकिल खत्म होते ही इसकी ये ड्रेन ओपन कर दो और इसे फिट करके ये ड्रायर में कन्वर्ट हो जाती है। भाई छोटे बच्चों के छोटे छोटे कपड़ों के लिए तो परफेक्ट है ये। इवन फोल्ड करके इसे वेकेशन पे भी साथ ले जा सकते हो। अब शेयर कर दो जो अपने घर से बाहर रहते हैं एंड टेकीला को फॉलो करके रोज ऐसे गैजेट्स अपनी फीड में देखो।